मैनू पता है आज 5वां दिन है बिना सोए। 4 दिन बाद अज खान नू मिलया है, यहाँ सितांग पहुंच गए और रास्ते में हमारे 50 बंदे भी शहीद हो गए, वो भी एक गलतफहमी की वजह से। सुरा सो पहचानिए जो लड़े दीन के हेत, पुरजा पुरजा कट मरे कभू न छड्डे खेत। ये शब्द आप सबने सुना तो होगा, मैंने बस याद दिलाया है। कल हमारी बारी है। I'm okay. Congratulations. Thank you, sir.